અમદાવાદના સૌથી વધુ વ્યસ્ત એવા કાલુપુર રેલવે સ્ટેશનની રીડેવલપમેન્ટની કામગીરી શરૂ કરવામાં આવી છે રૂપિયા બે હજાર ત્રણસો ને ચોર્યાસી કરોડના ખર્ચે કાલુપુર રેલવે સ્ટેશન રીડેવલપમેન્ટ કરવામાં આવી રહ્યું છે જે અંતર્ગત પ્રથમ ફેઝમાં બિલ્ડિંગ તોડીને બે બેઝમેન્ટ અને એલિવેટેડ રોડ બનાવવામાં આવી રહ્યા છે આ અંગે રેલવે અધિકારી ડીઆરએમ સુમિત ઠાકુરે જણાવ્યું હતું કે રેલવે સ્ટેશનના રીડેવલપમેન્ટ દરમિયાન મુસાફરોને મુશ્કેલી ન પડે તેનું ખાસ ધ્યાન રાખવામાં આવ્યું છે कार्य त्रमण वर्ष में पूरू करने नेम है पहली चीज यह है कि हम लोग कटिबद्ध हैं कि समय पे तीन साल का इसका कंप्लीशन पीरियड है तीन साल के कंप्लीशन पीरियड में इसको कंप्लीट करने के लिए हम लोग प्रतिबद्ध अभी तक जैसा आज आप देखेंगे अहमदाबाद स्टेशन के डेवलपमेंट में जो पार्सल बिल्डिंग है वो काफ़ी हद तक ऊपर आ चुकी है बेसमेंट दो बेसमेंट इसमें है जैसा आपने देखा कि 3300 पार्किंग स्पेस बन रहा है और हमें ये सारा काम करना है स्टेशन को चलाते हुए लोगों को असुविधा को और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए तो दो बेसमेंट नीचे अभी आप जाके देखेंगे तो वहाँ पे जो फाउंडेशन है फाउंडेशन का काम हो गया है एलिवेटेड रोड का काम काफी तेजी से चल रहा है तो हम लोग अभी तक ट्रैक पे इसके साथ साथ जो दूसरे स्टेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं जैसे साबरमती वो साबरमती का, का काम भी आप देखेंगे आज कि वो भी बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है जिसमें पांच प्लेटफॉर्म होते थे उसके कंप्लीट होने के बाद सात प्लेटफॉर्म होंगे आज की तारीख में अहमदाबाद स्टेशन हम नौ प्लेटफॉर्म के साथ में चला रहे हैं ये प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद बारह प्लेटफॉर्म हमारे पास होंगे और बेहतर और उन्नत सुविधाएं